मेरा नाम पीयूष है और मैं 19 ईयर्स का हूँ, झारखंड से हूँ मैं। और थोड़ा सा घर के सपोर्ट ना मिलने के कारण मैं थोड़ा सा खुद से ही स्ट्रगल कर रहा हूँ अभी पेंटिंग के लिए। ये सब सारी मेरी पेंटिंग है, मैंने DLF गैलेरिया मार्केट में लगा के रखा है। और किसी को भी मतलब मैं कस्टम डिज़ाइन भी कर लेता हूँ, फैशन डिज़ाइनिंग कर लेता हूँ। और किसी को भी अगर पेंटिंग वगैरह बनवाना हो मेरे से, अपनी वाइफ की, अपने माँ बाप की, या किसी की भी अपनी जो आप चाहते हो तो आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। आपका नंबर दिया हुआ है, ईमेल आईडी मैंने दे रखा है। आपका चार्जेस क्या है वो भी बता दो मिनिमम। मैम डिपेंड इट्स अपॉन फ़ोटो, आप जो भी देखोगे। जिसको मेरे पास मैंने कुछ सैम्पल्स रखे हैं। हाँ, जैसे कि ये फ़ोटो है, ये मैंने बना रखी है, आप देख सकते हो। ये फ़ोटो है और दिस इज़ द रियल पेंटिंग। हाँ, है तो ना? ये इसका कितना है कॉस्ट? तो मैम इसमें तो मेरे को बनाने में लगभग 2 वीक्स लग गए थे। ओके। इसमें जो क्वालिटी और सारा कुछ जो यूज़ हुआ इसमें, मतलब हाँ। मेरे साथ अभी जितना मैंने मेहनत किया उसके हिसाब से मैं 25,000 का चार्ज किया। ये इसका? हाँ, इस टाइप का मैं बनवाना। इसका 25,000 और इसका? ये मेरी सर खुद की इमेजिनेशन थी। जब ऑस्ट्रेलिया में वाइल्ड फायर हुआ था तो बुश फायर जो होता जो उस टाइम जो सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एनिमल थे ओला, तो मतलब कि वो जब सबसे ज़्यादा जब अफेक्टेड हुए थे तो उसके आँख में जो कुछ नज़र आ रही है उसकी डर एक थी, वो वहाँ की जो आग रिफ्लेक्शन, वो सारा कुछ मैंने इसमें देख दिया। बाकी तो चार्ज करने इसके लिए? सर इसका कोई ऐसा तो कुछ है नहीं, बट अगर आप लेना चाहते हैं अभी तो मुझे नहीं पता, बट 6,000 तो आपका है ना ये? हाँ। तो आप पता नहीं बोल क्यों बोल रहे हो? सर मतलब डिसाइड नहीं करा है? आज मेरा फर्स्ट टाइम है। पहली बार। अच्छा, फर्स्ट टाइम आज लगा है? आज मेरा फर्स्ट टाइम है। अच्छा। मैंने फर्स्ट टाइम पब्लिकेशन। और अगर कोई ऐसे मतलब मैं बनवाना चाहूँ, मान लो कि ये डायमेंशन में, तो क्या चार्जेस पड़ेंगे? सर डिपेंड करता है मेरे को। अच्छा। जैसे कि मैं आपको सैंपल दिखाता हूँ। जैसे कि सर ये काफ़ी है ना, ये काफ़ी सिंपल है। ये मैं आराम से एक वीक में बना सकता हूँ, ठीक है। और इसमें काफ़ी सिंपलिसिटी भी है। तो मैं अगर इस साइज में अगर आप कहोगे तो मैं ज़्यादा 15,000 तक बना दूँगा। अच्छा, है ना? मतलब ये बोल रहे हो आप कोई हाँ। किसी का अगर मैं अपना करना चाहूँ तो ना अगर मैं बना ऐसा कोई मतलब कोई किसी का पोर्ट्रेट नहीं बनाना है, ये ऐसे कोई मान लो कि ये मैं लेना चाहता हूँ तो उसका रेट आपने फिक्स नहीं किया है? हाँ, अभी सर ऐसा कुछ पता नहीं, अभी तो किया नहीं। ठीक है, आपका कॉन्टैक्ट नंबर तो मैं मेरे पास है, वो आप कॉन्टेक्ट नंबर लोगों को पता नहीं है इनके बारे में हमारे साइड में ज़्यादा, लगता है हमको ये सब चीज़ें कुछ मिलेगा नहीं, इसी कारण